वेलकम टू यूनिवर्ल्ड फैक्ट्स। दोस्तों, अगर हम आपसे ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो ट्रांसपोर्टेशन के मामले में ट्रक्स अपना एक अहम रोल निभाते हैं। हमारा आधे से ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम आज ट्रक्स पर ही निर्भर करता है। तो इसलिए आज की इस वीडियो में यूनिवर्ल्ड फैक्ट्स आपके लिए लेकर आया है कुछ ऐसे ट्रक्स जिन्हें देखकर आपका दिमाग चकरा जाएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बगल वाले बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। बी डबल ट्रक, इसे लोग बी ट्रेन ट्रक के नाम से भी जानते हैं। ये एक ऑस्ट्रेलियन ट्रक है। इन्हें ऑस्ट्रेलिया में बड़े जोरों शोरों से चलाया जाता है। ये ट्रक्स 92 फीट तक लंबे होते हैं। इन ट्रक्स का इस्तेमाल भारी सामान को लाने या फिर ले जाने के लिए किया जाता है। लेकिन इससे लंबा ट्रक बी ट्रिपल ट्रक है, जिसकी लंबाई 176 फीट है, पर उसे कुछ रोड्स पर ही चलाने की अनुमति है। कैटरपिलर 797F ट्रक, इसे बनाया है यूएस की कंपनी कैटरपिलर ने। इसके इस मॉडल को कंपनी ने 2009 में लॉन्च किया था। ये ट्रक अपने आप में एक बेहतरीन ट्रक है। इस ट्रक की कैरिंग कैपेसिटी 400 टन है। इस ट्रक को ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मैक एंथम ट्रक, जिसे बनाया है मैक ट्रक्स कंपनी ने। इसे 2018 में लॉन्च किया गया था। ये एक लग्जूरियस ट्रक है। इस ट्रक को हम फ्यूचर ट्रक भी कह सकते हैं। ये एक पावरफुल ट्रक है जिसे भारी सामान उठाने के लिए बनाया गया है और इसका शाइनिंग लुक भी आपको खूब पसंद आने वाला है। इसका इंजन 425 हॉर्स पावर्स का है, जो काफ़ी पावरफुल है। डफ एक्सएफ को बनाया है डच कंपनी डफ ने। इस ट्रक में 6 सिलेंडर का एक पावरफुल इंजन है, जो इसे और पावरफुल और आकर्षक बनाता है। ये ट्रक 510 हॉर्स पावर का है, जो आपको एक बेहतरीन गति और ताकत का अंदाजा देता है। ये ट्रक किसी भी भारी सामान को आसानी से ट्रांसपोर्ट कर सकता है। शॉकवेव ट्रक नंबर 1 ट्रक है। शॉकवेव एक रेसिंग ट्रक है। इसे जेट ट्रक भी कहा जा सकता है, क्योंकि इसके पीछे लगे हुए हैं 3 जेट, जो इसे एक बेहतरीन तेजी देते हैं। इसके पीछे एरोप्लेन में इस्तेमाल होने वाले जेट इंजन्स लगाए गए हैं। ये ट्रक दुनिया में सबसे पावरफुल ट्रक है, जिसकी स्पीड 376 माइल्स पर आवर है। तो ये थी आज के बेहतरीन ट्रक्स। आपको कौन सा ट्रक सबसे अच्छा लगा, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि फिर मिल सके एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर।